हेलो दोस्तों, वेलकम टू AKD आर्ट चैनल। दोस्तों, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप सब इतना अच्छी तरीके से मेरे चैनल को देख रहे हैं और आशा करते हैं कि आप लोग बहुत कुछ इस चैनल के द्वारा सीख रहे हैं। और मैं आप सबसे और भी उम्मीद कर रहा हूँ कि आप सब प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिए क्या आप लोगों को और रिक्वायरमेंट है, क्या आप लोग और सीखना चाहते हैं। जितना मैं जानता हूँ मैं सब आप सबको सिखाना चाहता हूँ, देना चाहता हूँ। और जैसा मेरा नॉर्मल जैसे मेरा लाइफस्टाइल है मैं उसी प्रकार आप सबको दिखाना चाहूँगा कि मैं उतना बहुत ज़्यादा ये करके आप लोग एडिटिंग इसका मैं जानता नहीं हूँ, लेकिन जितना भी जानता हूँ मैं आप सबको देने का कोशिश करूँगा। तो आप लोग मेरे चैनल को इसी तरह देखते रहिए और जो मेरे चैनल पे नए जुड़े हैं प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको मैं पहले आपके पास वीडियो पहुंच जाए और आप उसको आनंद ले सकें, देख सकें, सीख सकें। तो इसी प्रकार आप मेरे चैनल को देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नया ड्राइंग।